अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि हम सब जानते हैं कि 15 सितंबर से तमाम तालीमी इदारे खोल दिए जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो इस हवाले से हुकूमत ने बहुत ही अहम SOPs की एक लिस्ट जारी कर दी है। तमाम तालीमी इदारों पर लाजिम होगा कि वो इन SOPs पर अमल करें और स्टूडेंट्स से भी अमल करवाएं। अगर कोई इदारा इनके ऊपर अमल नहीं करवाएगा तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। और वैसे भी ये एक बहुत ही अहम मसला है, एक आलमी मसला है। हम सब इसके बारे में बड़ी क्लियरली हम जानते हैं, तो हम सबको चाहिए कि इन SOPs का ख्याल रखें और इन पर अमल करें ताकि खुदा न खास्ता फिर से ऐसी वबा और ऐसे मसले का सामना ना करना पड़े। तो चलिए SOPs के बारे में हम आपको बताते हैं, तवज्जो फरमाइए। सबसे पहला पॉइंट, तालीमी इदारों में किसी भी किस्म के इंडोर गेम्स, स्पोर्ट्स कंपटीशन, स्पीच कंपटीशन और सेमिनार जैसी किसी भी किस्म की कोई एक्टिविटी मुनाकिद नहीं की जाएगी। दूसरा पॉइंट जो कि हम सब जानते हैं कि तमाम स्टूडेंट्स और टीचर्स पर लाजिम होगा कि वो मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें। तीसरा पॉइंट्स, तमाम इदारों को वाज़ेह तौर पे ये हिदायत दी गई है कि वो स्कूल्स में साबुन और सैनिटाइज़र का एहतमाम करें। ये स्कूल्स और तमाम तालीमी इदारों की ज़िम्मेदारी है। चौथा पॉइंट, स्कूल खुलने से 3 दिन पहले बेहतर तरीके से पूरे तालीमी इदारे तमाम क्लासरूम्स की बेहतर तरीके से सफाई करके स्प्रे किया जाए और 3 दिन पहले सफाई करने के बाद तीनों दिनों हर दिन स्कूल के तमाम क्लासरूम्स में, ऑफिसेज़ में बेहतर तौर पे स्प्रे किया जाए और सफाई की जाए। छठा पॉइंट, तमाम टीचर्स को बड़ी सख्ती से ये हिदायत दी जाती है सरकार की तरफ से कि स्टूडेंट्स के स्कूल में एंटर होते वक्त और स्कूल छोड़ने के वक्त या क्लासरूम में एक तो 6 फीट का यानी कि 6 फीट का फासला रखें। दूसरा, वो कोशिश करें कि एक दूसरे के साथ हाथ न मिलाएं। छठा और अहम पॉइंट, स्कूल इंतज़ामिया को चाहिए कि वो अपने स्कूल में टेम्परेचर चेक करने के लिए टेम्परेचर गन का इस्तेमाल करें ताकि हर स्टूडेंट का टेम्परेचर चेक किया जा सके। अगर किसी का टेम्परेचर ज़्यादा है तो उसे फौरी तौर पे घर भेज दिया जाए। एक चीज़ मैं भी आपको यहाँ बताता चलता हूँ, चाइना में जब मैं किंडरगार्टन स्कूल्स का जब मैं जायज़ा लेने गया, अपने दोस्तों के साथ विज़िट करने गया, तो वहाँ शुरू से एक रूल है, शुरू से हर स्कूल का रूल है कि स्कूल गेट पे जहाँ गार्ड खड़ा होता है, दूसरी तरफ वहाँ पे 2 लाइनों में टीचर्स खड़े होते हैं। आमतौर पे 4 टीचर्स खड़े होते हैं, 2 इस तरफ 2 इस तरफ। जैसे स्टूडेंट्स लाइन में एंटर होते हैं तो हर स्टूडेंट का टेम्परेचर चेक किया जाता है। अगर किसी का टेम्परेचर ज़्यादा हो या बुखार हो, उसको वहीं से स्कूल आते वक्त उसे घर भेज दिया जाता है और ये हिदायत दी जाती है कि स्टूडेंट्स को उस स्टूडेंट को चेक करवाया जाए और उसे मेडिसिन दी जाएँ और उसे रेस्ट के लिए कहा जाता है। आम तौर पे चाइना में जो सूरत हाल होती है, अगर किसी स्टूडेंट को टेम्परेचर होता है तो उसे वैसे भी क्लास में नहीं बैठने देते, लेकिन अब तो सूरत हाल बहुत संगीन है। तमाम स्कूल्स को हिदायत दी जाती है कि वो टेम्परेचर गन रखें और स्कूल में एंटर होते वक्त तमाम स्टूडेंट्स का टेम्परेचर चेक करें। 7वां पॉइंट, स्टूडेंट्स को ये हिदायत दी जाती है कि वो अपना लंच बॉक्स घर से ही लेकर जाएं, खाना घर से ही पक्का पकाया लेकर जाएं, वहाँ से कुछ ना ख़रीदें, स्कूल में कुछ भी ना ख़रीदें। जो भी खाने की चीज़ है, चाहे वो ब्रेकफास्ट है या लंच है, वो घर से ही लेकर जाएं। तो ये एक लिस्ट थी SOPs की जो कि सरकार की तरफ से बताई गई है कि स्कूल खुलते ही इन SOPs का स्टूडेंट्स से सख्ती से अमल दरामद करवाया जाए और ख़ुद भी इंतज़ामिया इस पर अमल दरामद करे। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि इस वबा को मुकम्मल तौर पे ना ही सिर्फ पाकिस्तान से बल्कि पूरी दुनिया से इसे ख़त्म करे और हम पर अपना रहम करम फरमाए। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।